of slide which shows respiration, that is second section of life process, in which we studied about definition, steps, types and other things. Okay, now firstly tell me, what is the difference between respiration and breathing? Kya difference hota hai respiration and breathing mein beta? कोई डिफरेंस है रेस्पिरेशन और ब्रीदिंग में या दोनों प्रोसेस सेम है? बताएं जरा बेटा, क्या डिफरेंस है? क्या कोई डिफरेंस है या रेस्पिरेशन और ब्रीदिंग दोनों सेम प्रोसेस है? टेल मी, माइक ऑन करिए जिसको भी इसका आंसर आता है. व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन रेस्पिरेशन एंड ब्रीदिंग? यस, माइक ऑन करें बेटा. यस, बताएं. मैम, हाँ सुशांत. मैम, ब्रीदिंग इज द प्रोसेस ऑफ inhaling and exhaling of gases between the cells and environment. Very good, Sushant. And respiration is a process, is a chemical process which occurs inside the cell. Very good, very good. Ekdam clear difference bola Sushant ne respiration aur breathing mein. Breathing is only gaseous exchange process and respiration is oxidation of food molecule. Very good, Sushant. Now we move on the next slide. Yes, it is the definition of respiration. Breakdown of glucose in presence of oxygen to release energy. Glucose breakdown hoga to energy release hogi. Okay, ab yahan pe energy mein difference aata hai prokaryote aur eukaryote. मुझे बता सकते हैं आप लोग ये डिफरेंस क्यों आया है 38 और 36 का? प्रोकैरियोट और यूकैरियोट में ये 2 एटीपी का डिफरेंस क्यों आ रहा है? व्हाट इज द रीजन? क्या कारण है? कोई कारण है इनके डिफरेंस आने का? यस, हाँ बताइए यश. मैम, प्रोकैरियोट में इन प्रोकैरियोट 2 एटीपी एनर्जी नॉट यूटिलाइज्ड इन cycle which released during glycolysis. Very good, very good, Yash. Prokaryotes में 38 ATP energy इसलिए release हो रही है क्योंकि वहाँ पे Krebs cycle में start करने से पहले 2 ATP energy utilize नहीं हो रही है. और eukaryotes में जब Krebs cycle में enter करते हैं ये, तो वहाँ पे 2 ATP energy इनकी utilize हो जाती है. तो very good, Sushant and Yash. Now move on the next slide. That is types of respiration. As we all know, there are two type of respiration, that is aerobic and anaerobic respiration. Okay, beta. So one by one, आप लोग अगर difference बताएं तो बड़ा better होगा कि aerobic और anaerobic में difference क्या है? हाँ, अर्पण. हाँ, yes, yes. Ma'am, aerobic respiration is a respiration in which Ma'am, respiration in the presence of oxygen is termed as aerobic respiration, and respiration in absence of oxygen is termed as anaerobic respiration. Yes. अब second difference कोई और बता दे भाई. एक difference तो हो गया, अगला difference कौन बताएगा बेटा? Yes. Yes. Ma'am, ये ma'am 36 और 38 ATP energy release करता है, और ma'am anaerobic ma'am 2 ATP energy release करता है. Very good, Yash. Next, anyone else? और कोई तीसरा डिफरेंस बता सकते हैं तो बताएं, क्योंकि डिफरेंस तो बहुत होते हैं एरोबिक एंड एरोबिक में. यस, बताइए. मैम बताएं हम फिर से. जी जी एकदम बताइए. मैम मैम एरोबिक रेस्पिरेशन मैम मैम इट ऑकर्स इन माइटोकॉन्ड्रिया, और मैम एनएरोबिक रेस्पिरेशन मैम इट ऑकर्स इन ईस्ट मसल एंड इट ऑकर इन ईस्ट मसल. ओके, वेरी गुड. इन ईस्ट एंड इन आवर मसल्स. यस, एनीवन एल्स? मैम एरोबिक रेस्पिरेशन में कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर एंड प्रोडक्ट्स होते हैं, और एनएरोबिक रेस्पिरेशन में अल्कोहल होता है. वेरी गुड, वेरी गुड बेटा. तो लगभग हम लोगों ने तीन डिफरेंस पढ़ लिए. Aerobic presence of oxygen, anaerobic in absence of oxygen. Aerobic produces 36 or 38 ATP energy. Anaerobic produces 2 ATP energy and their end products. Okay. Move on the next slide.
Next slide shows steps of glucose breakdown. How many steps used in glucose breakdown? तो जब हम लोग ग्लूकोज ब्रेकडाउन की प्रोसेस पढ़ते हैं तो ग्लूकोज सबसे पहले ग्लाइकोलिसिस की प्रोसेस करता है और इससे बनाता है पाइरुवेट या पाइरुविक एसिड. और पाइरुविक एसिड को और क्या कहा जाता है? व्हाट इज द अदर नेम ऑफ पाइरुविक एसिड? कुछ और नाम है पाइरुविक एसिड? यस, यश ने बताया. इंटरमीडिएट कंपाउंड. वेरी गुड, दैट इज इंटरमीडिएट कंपाउंड. फिर हम लोगों ने यहाँ पे देखा है कि पाइरुविक एसिड is a intermediate compound which decide whether the respiration is aerobic or anaerobic. ये decide करता है कि respiration aerobic होगी या anaerobic होगी. अब यहाँ पे pyruvate 3 steps में breakdown कर रहा है. जो सबसे lower one show कर रहा है, ये कौन सी reaction को show कर रहा है? अगर presence of oxygen लिखा है तो it is aerobic or anaerobic? When we do vigorous activity like exercising, our muscles, our pyruvate is converted into lactic acid inside our muscles. Very good. मैं यही आपसे अभी question पूछने जा रही थी, लेकिन आधी ही बात पे सुशांत को समझ में आ गया कि मेरा question क्या है. So very good सुशांत. ऐसे आप सारे लोग active रहिए ताकि आपको आधी सी बात से समझ में आ जाए कि मैं पूछना क्या चाह रही हूँ. मतलब आप इतने एक्टिव हो कि आपको तुरंत मेरी बात इतने पे समझ में आ गई कि हाँ मतलब मैं ये क्वेश्चन पूछ सकती हूँ. वेरी गुड. तो एक्टिव होना बहुत अच्छी बात है ताकि आपको ये तुरंत समझ में आ जाए कि हाँ आपकी क्लास में चल क्या आ रहा है. नाउ मूव ऑन दिस रिएक्शन वेयर आवर हाइलाइटर एंड लेजर लाइट रोटेट. व्हाट इज दिस? Fermentation. What is fermentation? ये आपको लेजर यहाँ पे दिख रही है. Fermentation क्या होता है? या बताइए what is fermentation? Pyruvic acid. मैम किसी चीज को सड़ाना. मैम किसी भी चीज को स्पॉइल करना, ferment कराना, that process is called fermentation. जैसे आपका एप्लीकेबल बेस्ड यहाँ पे क्वेश्चन आते हैं बोर्ड्स में कि व्हाट विल हैपन इफ ईस्ट प्लेस्ड इन सुगर सॉल्यूशन, तो वहां पे क्या होगा? क्योंकि वो सुगर सॉल्यूशन में गया तो चीजों को फर्मेंट करना स्टार्ट करता है. और ये दोनों ही एनारोबिक की केसेस हैं जिसमें लैक ऑफ ऑक्सीजन या अब्सेंस ऑफ ऑक्सीजन लिखा है. और दोनों के एंड प्रोडक्ट में डिफरेंस है. क्या डिफरेंस है? मैम लैक्टिक एसिड एंड मैम इथेनॉल. जब मसल्स में हो रहा है तो लैक्टिक एसिड हो रही है, और जब ईस्ट कर रहा है फर्मेंटेशन तो ये एथिल अल्कोहल प्रोड्यूस कर रहा है. ओके और एटीपी कितनी रिलीज हो रही है? ओनली 2 एटीपी एनर्जी. ओके दिस टॉपिक इज रेस्पिरेशन इन प्लांट्स. तो जैसे कि बहुत से लोग कहते हैं कि प्लांट्स दिन में रेस्पिरेशन नहीं करते, और अगर रेस्पिरेशन करते हैं तो वो कार्बन डाइऑक्साइड लेते हैं. लेकिन आपको पता है कि प्लांट्स दिन में ऑक्सीजन ही लेते हैं और रात में भी ऑक्सीजन ही लेते हैं रेस्पिरेशन में, क्योंकि रेस्पिरेशन का मतलब ही है ऑक्सीजन का लेना, है ना? तो बताइए कौन से प्लांट्स हैं जो रात में नाइट में ऑक्सीजन नहीं लेते, कार्बन डाइऑक्साइड लेते? मैम डेजर्ट प्लांट. मैम डेजर्ट प्लांट्स लाइक कैक्टस. वेरी गुड, डेजर्ट प्लांट. और ये अपनी फोटोसिंथेसिस की प्रोसेस में कैसे करते होंगे? हाउ दे परफॉर्म फोटोसिंथेसिस डेजर्ट एरिया प्लांट्स? मैम मैम दे टेक इन ऑक्सीजन एंड स्टोर इट, एंड व्हेन द डे व्हेन The day comes, ma'am, there is, ma'am, there, ma'am, to, what about? Ma'am, photosynthesis.
आपको पता है कि जो डेजर्ट एरिया के प्लांट्स होते हैं, जो कैक्टस मैम हम वगैरह, बताएं हाँ एकदम बताएं सुशांत। मैम, द डेजर्ट एरिया प्लांट्स स्टोर कार्बन डाइऑक्साइड एट नाइट टाइम एंड ड्यूरिंग डे टाइम दे मैम उसको यूज करता है डे टाइम पे, जो भी कार्बन डाइऑक्साइड रात को स्टोर किया रहता है वो डे टाइम पे उसको यूज करता है। ठीक, क्योंकि वहां पे फोटोसिंथेसिस के लिए और रात को मैम कार्बन डाइऑक्साइड इसलिए लेता है कि अगर दिन के ड्यूरिंग डे टाइम लेगा तो ट्रांसपीरेशन से उसका बहुत ज्यादा वाटर लॉस हो जाएगा। वेरी गुड वेरी गुड, ये ट्रांसपीरेशन जानना बहुत जरूरी है, इसीलिए उनके इंस्ट्रूमेटर डे टाइम में क्लोज होते हैं ताकि ट्रांसपीरेशन रेट को चेक कर सके। इसलिए वो अपनी फोटोसिंथेसिस की प्रोसेस के लिए एक कंपाउंड बनाते हैं, दैट इज मैलिक एसिड, और उस मैलिक एसिड को वो यूज करते हैं फोटोसिंथेसिस प्रोसेस में। तो वेरी गुड सुशांत, सूर्यांश ने स्टार्ट किया था लेकिन शायद उसका नेटवर्क इशू था इसलिए वो बीच में रह गए। यहाँ पे आपको दो स्ट्रक्चर दिख रहे हैं, ग्रीन और एक ये रेड कलर। ये रेड कलर और ग्रीन कलर स्ट्रक्चर्स किसके लिए हैं? वन और टू प्लांट और एनिमल के लिए मैम। प्लांट और एनिमल के लिए हैं? प्लांट से अलग और एनिमल से नहीं। ये इंडिकेशन किस चीज का? ये फोटोसिंथेसिस के लिए कौन सा आपको ऑर्गेनल दिख रहा है? क्लोरोप्लास्ट। क्लोरोप्लास्ट मैम। क्लोरोप्लास्ट। क्लोरोप्लास्ट एंड दिस वन माइटोकॉन्ड्रिया। तो ये प्लांट्स की रेस्पिरेशन है, ये शो कर रहा है कि फोटोसिंथेसिस की प्रोसेस हुआ तो इसने क्या लिया, कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर। जब फोटोसिंथेसिस की प्रोसेस कंप्लीट कर गई इनके क्लोरोप्लास्ट में तो इन्होंने रिलीज क्या किया, ऑक्सीजन और ग्लूकोज बनाया, फिर से इसी को यूटिलाइज कर लिया। तो मतलब ये लगातार चलने वाली प्रोसेस है। हाँ, फोटोसिंथेसिस केवल डे टाइम में होने वाली प्रोसेस है और नाइट टाइम में या डे टाइम में फुल टाइम पे माइटोकॉन्ड्रिया हेल्प करवा रहा है उनकी फोटोसिंथेसिस में। नाउ दिस इज द स्लाइड फॉर एनिमल्स एंड देयर रेस्पिरेटरी ऑर्गन। नेम द ऑर्गेनल व्हिच प्रेजेंट इन बैक्टीरिया फॉर रेस्पिरेशन। मैम मीजोसोम। वेरी गुड मीजोसोम। वेरी गुड वेरी गुड, that is mesosome and other one is next phylum animals. Now move on the next slides. What is also the other names and other cell or organelle and organ, respiratory organ which help in their respiration. Now it is the last topic of your respiration topic, that is respiratory system. Okay, human being ke respiratory system mein ye itne sare organs hain jo milke respiration kara rahe hain. Okay beta, yahan pe sabse pehla naam agar hum yahan se start kare, nasal cavity hai ye. Nasal cavity aapki ye nostril ki yahan wali area hoti hai, inko nasal cavity kehte hain. Pharynx kahan pe present hoti hai beta? Where pharynx present? Pharynx का नाम आ रहा है, ये कहाँ पे present है? इसकी location यहाँ पे दिख रही है, मतलब कहाँ पे? Mom, inside our mouth. Inside our mouth? Yeah. Yes, yes, yes. बताएं, बताएं. Where? जहां से हमारी ये लोअर जॉ फिनिश होती है, तो यहाँ से ये वाला जो पोर्शन दिखता है फनल शेप्ड स्ट्रक्चर, उस फनल शेप्ड स्ट्रक्चर को कहते हैं फैरिंग्स, जो लोअर जॉ से एंड करा के हमारे नेक के पोर्शन को स्टार्ट लेता है। इसलिए देखो ये यहाँ पे शो कर रहा, और ये एरिया अगर यहाँ से आप कट करो तो लोअर जॉ वाली एरिया हुई। ठीक, इस हमारी फैरिंग्स में दो ट्यूब प्रेजेंट होती है, कौन सी कौन सी दो पाइप प्रेजेंट होती है वहां पे? विंड पाइप एंड फूड पाइप। विंड पाइप एंड फूड पाइप। विंड पाइप को कवर अप कौन करता है? विंड पाइप को कवर करता है एपिग्लॉटिस। एक मिनट,
ठीक है, इट इज एपिग्लॉटिस विच कवर आवर विंड पाइप. यहाँ पे हमारी ये वाली जो नेक की एरिया होती है, यहाँ पे दो फ्लैप लाइक स्ट्रक्चर होते हैं, उनको कहते हैं ग्लॉटिस. और जो ग्लॉटिस को कवर करता है ये एडम्स एप्पल वाला एरिया, इनको कहते हैं एपिग्लॉटिस. तो एपिग्लॉटिस का फंक्शन क्या होगा? व्हाट इज द फंक्शन ऑफ एपिग्लॉटिस? विंड पाइप को कवर कर रहा है तो कोई फंक्शन तो कर रहा होगा क्या? मैम इट सिक्योर्स दैट व्हेन वी आर ईटिंग फूड इट डज नॉट गो इन द विंड पाइप. जो भी हमने फूड लिया है वो हमारी विंड पाइप में ना जाए. इसके बाद आप इस पोर्शन से आगे बढ़ रहे हैं तो ये आपका यहाँ पे वन मिनट. इस फैरिंग से आगे बढ़ रहे हैं तो ये आपको ब्लू कलर का स्ट्रक्चर दिखाई दे रहा है ना? इस ब्लू कलर के स्ट्रक्चर का कोई नाम है? मैम लैरिंग्स. लैरिंग्स, दैट इज वॉइस बॉक्स. ओके, है ना? ये स्टार्टिंग एरिया जो होती है ये वॉइस बॉक्स हमारी, ये नेक का यहाँ पे पोर्शन, जो दो वोकल कार्ड होती हैं आपकी, पूरी लाइफ एक वोकल कार्ड वर्क करती है. फिर यहाँ से आपका ये स्ट्रक्चर शो हो रहा है. इस स्ट्रक्चर का क्या नाम है भाई? मैम ट्रैकिया. मैम ट्रैकिया. हम ट्रैकिया. हाउ मेनी वर्टिब्रल बोन्स अकर इन आवर ट्रैकिया? मैम सेवन. सेवन वर्टिब्रल. ओके, एंड द फर्स्ट वर्टिब्रल. ओके, एंड द व्हाट इज द नेम ऑफ फर्स्ट वर्टिब्रल बोन? मैम यस बोन. एटलस. यस बोन. मैम एटलस. यस एंड एटलस बोन. व्हाई इट इज कॉल्ड एटलस बोन? व्हाई? एटलस है तो. हाँ हाँ. बिकॉज़ वी सी इन एटलस. Ma'am, because in Atlas, ma'am, the cover of Atlas, there is a man present with earth on his shoulders. Yes. And this Atlas bone also hold our skull. The whole skull is based on our Atlas bone. Atlas. So the first vertebral bone of trachea is called Atlas bone. Okay. Now. Move on. आपको ये पूरा का पूरा रेस्पिरेटरी सिस्टम का स्ट्रक्चर किसकी तरह लग रहा है? कुछ इंडिकेशन लग रही है? ये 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 कुछ जैसे ये रूट का सेक्शन, ये उसकी ब्रांचेस, ये ऐसा ऐसा कुछ समझ में आ रहा है? यस मैम. रेस्पिरेटरी सिस्टम का जो स्ट्रक्चर होता है इसको इन्वर्टेड ट्री कहा जाता है. इन्वर्टेड ट्री की स्ट्रक्चर के जैसा इनका रिजम्बलेंस होता है. और जो नर्वस टिश्यू का डायग्राम होता है वो इरेक्ट ट्री का एग्जांपल होता है, क्योंकि नर्वस ट्री में नीचे की तरफ एक्सॉन जाती है ना, फिर वो ब्रांचेस में बढ़ जाती है एक्सॉन एंडिंग, ऊपर उसकी डेंड्राइट की पोर्शन होती है जो कई सारी ब्रांचेस में होती है, तो वो हमारी इरेक्ट ट्री की तरह का स्ट्रक्चर दिखता है. और ये जो स्ट्रक्चर दिख रहा है ये इन्वर्टेड ट्री, मतलब उल्टा पेड़ की तरह का स्ट्रक्चर. ध्यान से अगर इस स्ट्रक्चर को देखो तो ये ऊपर से जैसे नहीं लग रहा है, ये पतली सी इसकी स्टेम आई है, यहाँ से इसकी ये सब ब्रांचेस आ गई हैं, और इसकी वजह से ये पूरा का पूरा हमारा एक इन्वर्टेड ट्री का एग्जाम्पल दिख रहा है. अच्छा, ये जो यहाँ पे डायफ्राम दिख रहा है डोम शेप में, DOMB डोम शेप, इनका फंक्शन क्या है? ये कुछ Ma'am, diaphragm helps ma'am to exhale. Ma'am, when we inhale, ma'am, our lungs does not have that power to exhale. So, ma'am, they push our lungs to exhale. Ma'am. Diaphragm को कुछ और नाम दिया गया है? Ma'am, diaphragm का काम होता है हमारी thoracic cavity और abdomen को separate करना. आप अगर थोरेसिस कैविटी, अपनी चेस्ट की कैविटी और वहां से जहां से स्टमक आपका स्टार्ट होता है, अगर आप ऐसे लिफ्ट करके देखो अपनी दोनों फिंगर ऐसे अंदर डाल के, तो आपको लगता है हाँ वहां से कुछ आपको खाली रिप्स सा समझ में आ रहा है,
और आपको लगता है कि हाँ वहां की एरिया आप पकड़ सकते हो, तो वो हमारी डायफ्राम होती है जो कि थोरेसिस कैविटी और एब्डोमेन को सेपरेट करती है। और सूर्यांश आपका आंसर सही था, वो हमें नेक्स्ट अभी स्लाइड में शो होगा, दैट इज इनहेलेशन एंड एक्सहेलेशन, दीज टू टॉपिक्स रिलेटेड विथ टाइप्स ऑफ ब्रीदिंग, स्टेप्स ऑफ ब्रीदिंग। स्टेप्स ऑफ ब्रीदिंग में क्या चीजें होती हैं, जैसा कि आप स्टार्टिंग से बताते आ रहे हो, जैसे सुशांत ने स्टार्ट किया था ब्रीदिंग को, उन्होंने बोला था कि इनहेल और एक्सहेल की प्रोसेस होती है, गैसियस एक्सचेंज की प्रोसेस होती है। अब यहाँ पे इस स्लाइड में यही शो हो रहा है कि इन इनहेलेशन और एक्सहेलेशन में हमारे थोरेसिस कैविटी में क्या क्या चेंजेस आते हैं। ठीक, तो कोई भी इनको एक बार एक्सप्लेन करे भाई, जो लिखा हुआ है बस आप इनको एक बार एक्सप्लेन करके पढ़ दीजिए, पढ़ने का काम आपका। दिख रहा है आपकी स्लाइड पे क्लियर स्लाइड शो हो रही है या नहीं हो रही है? यस मैम। तो जिसका नेटवर्क सही है आप इसको पढ़िए। मैम बताएं, जब हम लोग इनहेल करते हैं तो गैस अंदर आ रहा है तो डायफ्राम कॉन्ट्रैक्ट होता है और वो फ्लैटन हो जाता है और चेस्ट कैविटी का वॉल्यूम है तो वो बढ़ जाता है। जैसे हम लोग बहुत तेज से सांस लेंगे तो छाती फूलने जैसा हो जाएगा तो, और लंग्स एक्सपेंड करते हैं इसमें क्योंकि अंदर हम लोग सांस ले रहे हैं और फिर एयर भी अंदर जा रहा है लंग्स। वेरी गुड। तो अर्पण आप एक्सहेलेशन वाला पार्ट बोल दीजिए। मैम मैम जो डायफ्राम होता है मैम वो रिलैक्स हो जाता है और मैम वो डोम शेप का हो जाता है। वही जो अभी हम लोग देख रहे थे लास्ट वाले स्लाइड में। मैम जो टेस्ट कैविटी का मैम जो वॉल्यूम होता है मैम वो डिक्रीज मतलब वो थोड़ा सा कम हो जाता है और मैम लंग्स कॉन्ट्रैक्ट मतलब मैम वो मतलब थोड़ा सा मैम चिपकने टाइप का हो जाता है लंग्स कॉन्ट्रैक्ट हो जाना ताकि इजीली एयर बाहर चली जाए। एयर इज फोल्ड आउट ऑफ द लंग मतलब एयर आता है लंग्स से बाहर। जो कार्बन डाइऑक्साइड रिच एयर है वो हमारी बॉडी से बाहर चला जाए। अब ये एक डायग्राम के थ्रू चीजों को शो किया हुआ है। यहाँ पे आपकी ट्रैकिया से स्टार्ट लिया हुआ है। ट्रैकिया मतलब एक मिनट, विंड पाइप। यस वेरी गुड। इसके बाद आपका ये आ गया रिब केस का पोर्शन। व्हाट इज द फंक्शन ऑफ रिब केस? मैम तो प्रोटेक्ट इंटरनल ऑर्गन जैसे लंग्स हार्ट और प्रोटेक्ट आवर इंटरनल ऑर्गन। वेरी गुड वेरी गुड। एंड मैम इट फॉर्म द बॉडी स्ट्रक्चर आल्सो। ओके तो चलिए जरा अब आगे हम लोग स्टार्ट करते हैं। अब आपकी ये पूरी टॉपिक फिनिश हो गई। लगभग जितने इम्पोर्टेंट टॉपिक हैं बोर्ड के वो सारे